तो राम राम दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस व्लॉग में। बाथरूम में जाके देखा तो ये बर्तन ऐसे ही पड़े थे और मेरी मम्मी काट रही थी प्याज। इतने में मैं मुंह धोने चल दिया और मुंह धो के अच्छा सा फेस वॉश लगाने के बाद मैं भी हो गया गोरा। और फिर मैंने पूछा तोयले से मुंह और फिर मैं आ गया था बाहर टहलने के लिए। इतने मेरी मम्मी ने पौधी थी रोटी और रोटी के लिए मैं चला गया बर्तन लाने। और मैं भी एक भिखारी हूँ और ये कुत्ता लेट रहा था और ये गंजा कोई और नहीं, ये है मेरा भांजा। और मैं बाहर आकर खाट पे लेट गया क्योंकि मेरा मन नहीं लग रहा था। और फिर मैं आ गया खेतों की साइड और देखा तो ये भैंस चबा रही थी गुटखा। वीडियो को लाइक कर दो।